Hello everybody, a very good evening. So today we'll be looking into chapter 10 of the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita, and chapter 10 of this BNSS, that is the new CRPC, talks about the maintenance to wife, children and parents. So earlier the section 125 of CRPC have become section 144 of BNSS. Okay? Now it says order for maintenance of wife, children and parents. Okay, so three people will be getting the advantage here, that is the wife, children and parents. ठीक है, यहाँ word wives लिखा हुआ है. Let's decode this word wives here. ठीक है, if any person having sufficient means neglects or refuses to maintain his wife who is unable to maintain herself. Now the word written here is if any person having sufficient means neglects or refuses to maintain his wife unable to maintain herself. अब यहाँ पे wife जो होगी, definitely जो wife होगा तो उसका जो partner होगा husband होगा, तो यहाँ जो any person है that is the husband. ठीक है, the husband has to maintain his wife. If the wife is unable to maintain herself, wife अगर खुद कमा धमा नहीं पा रही, then husband is duty bound to maintain her. ठीक, this is clause one. Second clause, his legitimate or illegitimate child, whether married or not, unable to maintain herself itself. Now, his legitimate or illegitimate child. ठीक है, अब I am assuming कि जो his word है, that is being used for a man. ठीक है, तो यहाँ पे जो any person लिख रखा है, ये भी एक आदमी के लिए ही है. ठीक है, so a man has to maintain his legitimate or illegitimate child. But if the child is legitimate, then also he has to maintain the child. If it is illegitimate child, वो maintain करना है. Whether married or not, child अगर married हो, तब भी maintain करना है. अगर नहीं married है, तब तो करना ही है. अगर married है, then also he is bound to maintain that child who is unable to maintain itself. ठीक है? Let's say if a man is of 70 years, the child is of 40 years, child is married, but he is unable to maintain himself, then the man has to maintain the child. ठीक? Now, see क्या? His legitimate or illegitimate child, not being a married daughter, ठीक है? Who has attained majority, ठीक है? अगर कोई illegitimate या फिर illegitimate child है, उसने majority attain कर ली है, he has become more than 18 years, where such child by reason of any physical or mental abnormality unable to maintain itself. ठीक है, ये B clause का एक sub clause हो गया. अगर कोई major child है, if उसको अगर कोई mental या physical abnormality है या injury हो गई है, then the person is duty bound to maintain him. But if the daughter is married, then वो उसको maintain करने की liability नहीं है. He is not liable to maintain his daughter. ठीक है, married daughter. His father or mother unable to maintain herself or other. The man is liable to maintain his father or his mother. मतलब दोनों को ही इसको maintain करना होगा. ठीक. Now, अगर वो neglect करता है इन सब चीजों, इन लोगों को maintain करने से, then who may order? Then magistrate of first class may, upon proof of such neglect and refusal, upon proof of such neglect and refusal. ठीक है, इस चीज का proof दिखाना पड़ेगा. Whosoever is claiming maintenance, उसको proof दिखाना पड़ेगा. ठीक, कि that person is not maintaining me. ठीक है, तो magistrate of first class, what it can order is, he can at such monthly rate as such magistrate thinks fit and pay the same to such person as the magistrate may from time to time direct. हर महीने उसको आपको यू हैव टू पे द मेंटेनेंस. ठीक है, प्रोवाइडेड दैट द मजिस्ट्रेट मे ऑर्डर द फादर ऑफ अ फीमेल चाइल्ड रेफर टू इन क्लॉज बी. ठीक है, और यहां पे अगर फीमेल चाइल्ड है, ठीक है, अंटिल शी अटेन्स अ मेजोरिटी ऑफ द मजिस्ट्रेट इज सर्टिफाइड द हस्बैंड ऑफ अ फीमेल चाइल्ड इफ मैरिड इज नॉट पोजेस्ड ऑफ अ सफिशिएंट मींस. अब वो कह रहा है कि इफ फीमेल चाइल्ड जो है, ठीक है, उसकी शादी हो गई है, ठीक है, हस्बैंड इज नॉट अर्निंग इनफ, ठीक है, ही इज नॉट एबल टू मेंटेन द
daughter of the man. Then man has to, in that case, he has to maintain that child also, that female child also, if husband is not earning that much. Provided further, the magistrate may, during the pendency of the proceeding regarding monthly allowance of the maintenance under subsection, order such person to make a monthly allowance for interim maintenance of his child or such child, father or mother, and the expense of such proceeding such magistrate considers reasonable. ठीक है, अब वो कह रहा है कि एक interim maintenance भी दिया जा सकता है. ठीक है, जिस जितने समय तक का केस चल रहा है तो उसके लिए एक interim maintenance, temporary maintenance देता रहेगा. ठीक है, this is also a power granted. ठीक है, अभी जो मेंटेनेंस देने की प्रोसीडिंग है, ठीक है, मंथली मेंटेनेंस जो प्रोवाइड करा जाएगा, दिस एप्लीकेशन हैज टू बी डिस्पोज्ड ऑफ विद इन 60 डेज. ठीक है, दिस पता नहीं पहले था कि नहीं, बट नाउ इट इज फ्रॉम द डेट ऑफ सर्विस ऑफ नोटिस टू द एप्लीकेशन ऑफ सच पर्सन. 60 दिन के अंदर, ठीक है, आपको मेंटेनेंस मिले, इंटरिम मेंटेनेंस मिलेगा कि नहीं. इंटरिम मेंटेनेंस वाला प्रोविजन पहले था, इंटरिम मेंटेनेंस आपको 60 डेज के अंदर यू हैव टू डिसाइड. ठीक है, ना यहाँ पे वाइफ किसको कहा गया? वाइफ इंक्लूड्स अ वुमन हु हैज बीन डिवोर्स्ड बाय और हैज ऑब्टेन्ड अ डिवोर्स फ्रॉम हर हस्बैंड एंड हैज नॉट रीमैरिड. नाउ इफ द वाइफ हैज मैरिड देन यू वोंट गेट मेंटेनेंस. ठीक है, एनी सच अलाउंस फॉर द मेंटेनेंस और इंटरिम मेंटेनेंस एंड एक्सपेंसेस ऑफ प्रोसीडिंग शैल बी पेबल फ्रॉम द डेट ऑफ द ऑर्डर और इफ सो ऑर्डर फ्रॉम द डेट ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ मेंटेनेंस ऑफ इंटरिम मेंटेनेंस एक्सपेंसेस ऑफ द प्रोसीडिंग एज द केस मे बी. ठीक है, जो मेंटेनेंस की प्रोसीडिंग, जो मेंटेनेंस दिया जाता है, द मेंटेनेंस दैट विल बी अवॉर्डेड टू अ गर्ल और अ पेरेंट ऑफ अ जिसको भी मेंटेनेंस मिलना होगा, दैट कैन बी गिवन फ्रॉम टू पर्टिकुलर डेज डेट. एक जिस दिन ऑर्डर हुआ उस दिन से मेंटेनेंस चालू हो सकता है या उसके पहले भी चालू हो सकता है, डिपेंडिंग ऑन द ऑर्डर ऑफ द मजिस्ट्रेट. ठीक है, नाउ इफ एनी पर्सन सो ऑर्डर्ड फेल्स विदाउट सफिशिएंट कॉज. ठीक है, तो नाउ इफ आपसे कहा गया कि यू गिव मेंटेनेंस टू सच एंड सच पर्सन, इफ यू फेल टू डू सो, ठीक है, देन व्हाट मजिस्ट्रेट कैन डू इज मजिस्ट्रेट कैन इशू अ वारंट फॉर लिविंग द अमाउंट. एक वारंट इशू कर सकता है, ठीक है, फॉर लिविंग द अमाउंट ड्यू इन अ मैनर प्रोवाइडेड फॉर लिविंग फाइंस एंड मे सेंटेंस सच पर्सन एंड मे. ठीक है, इफ यू नॉट गिव मेंटेनेंस देन यू आर लाइबल टू पे फाइन एंड यू मे ऑल्सो गेट अ सेंटेंस. ठीक है, विच में एक्सटेंड टू इम्प्रिजनमेंट अप टू 1 year. ठीक, आप मेंटेनेंस नहीं देंगे, 1 month, सॉरी, विच में एक्सटेंडेड टू 1 month, आप मेंटेनेंस नहीं देंगे, आपको 1 महीने की जेल की सजा भुगतनी पड़ सकती है. ठीक ना, अब क्या कहता है, प्रोवाइडेड दैट नो वारंट शैल बी इशूड फॉर रिकवरी ऑफ एनी अमाउंट ड्यू अंडर दिस सेक्शन अनलेस एप्लीकेशन बी मेड टू द कोर्ट टू लिवी सच अमाउंट विद इन अ पीरियड ऑफ 1 year फ्रॉम द डेट. अब ठीक है, अब कह रहा है कि जो वारंट ऑफ अरेस्ट होगा वो इस केस में नहीं इशू करा जाएगा आपको. ठीक है, और ये कंडीशन कब तक फुलफिल हो रहेगी? ठीक, तब तक फुलफिल रहेगी अगर आपने एक एप्लीकेशन कोर्ट में डाली है कि आपको मेंटेनेंस का अमाउंट मिलना चाहिए और उस एप्लीकेशन पे 1 साल तक तो कोई काम नहीं हुआ. ठीक है, तब आपके खिलाफ वारंट नहीं होगा. अरे 1 साल बीत जाता है, कोई काम नहीं हुआ है, वारंट इशू हो जाएगा आपके खिलाफ. 1 साल तक वारंट विल नॉट बी इशूड टू यू. ठीक है ना, प्रोवाइडेड फर्दर दैट इफ सच पर्सन ऑफर्स टू मेंटेन हिज वाइफ ऑन कंडीशन ऑफ हर लिविंग विद हिम एंड शी रिफ्यूजेस टू लिव विद हिम सच मजिस्ट्रेट मे कंसीडर एनी ग्राउंड्स ऑफ रिफ्यूजल स्टेटेड बाय हर एंड मे मेक एन ऑर्डर अंडर दिस सेक्शन ऑन स्टैंडिंग सच ऑफर इफ ही सेटिस्फाइड. ठीक है, अब वो कह रहा है कि अगर लड़की मेंटेनेंस दे रहा है हस्बैंड, उसके बाद भी साथ नहीं रहना चाहता है, देन इट इज अप टू द मजिस्ट्रेट टू पॉज टू पास विच एवर ऑर्डर ही थिंक्स फिट. ठीक है, यहाँ पे मजिस्ट्रेट को डिस्क्रिप्शन दिया गया है, वो चाहे तो यहाँ पे मेंटेनेंस रोक भी सकता है. ठीक है, चाहे तो नहीं भी रोक सकता है ना. फोर्थ, नो वाइफ शैल बी एंटाइटल्ड टू रिसीव अलाउंस फॉर द मेंटेनेंस और द इंटरिम मेंटेनेंस एंड एक्सपेंसेस ऑफ प्रोसीडिंग फ्रॉम हर हस्बैंड अंडर दिस सेक्शन इफ शी इज लिविंग इन एडल्ट्री. अगर वो एडल्ट्री में रह रही है देन नो मेंटेनेंस, वेरी क्लियर केस. और विदाउट सफिशियंट रीजन, और वो हस्बैंड के साथ ना रहने का कोई एक सफिशियंट रीजन नहीं दे रही है. ठीक, देन ऑल्सो नो मेंटेनेंस. और इफ दे आर लिविंग सेपरेटली विद म्यूचुअल कंसेंट, इफ दे आर लिविंग सेपरेटली विद म्यूचुअल कंसेंट, नो मेंटेनेंस. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट.
कि इफ यू आर लिविंग सेपरेटली विद म्यूचुअल कंसेंट देन देयर विल बी नो मेंटेनेंस फॉर यू. नाउ अब कहता है ऑन प्रूफ दैट एनी वाइफ इन हूज फेवर एन ऑर्डर हैज बीन मेड अंडर दिस सेक्शन इज लिविंग इन अडल्ट्री. अब वो कहता है कि अगर अडल्ट्री में वाइफ रह रही है या फिर शी हैज रिफ्यूज टू लिव विद हर हस्बैंड, ठीक है, या म्यूचुअल कंसेंट से अलग रह रही है, ये कोर्ट को बाद में चीज पता चली, ठीक है, देन अ मजिस्ट्रेट शैल कैंसिल द ऑर्डर. ठीक है, तो ये था सेक्शन 144 ऑफ भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता विच टॉक्स अबाउट मेंटेनेंस टू अ हस्बैंड टू अ वाइफ टू चिल्ड्रन एंड टू द पेरेंट्स. ठीक है, आई होप आई हैव ट्राई टू मेक दिस कॉन्सेप्ट वेरी क्लियर. इसको आप एक दो बार वीडियो और देखेंगे तो आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा. ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव अ ग्रेट डे अहेड.